हमने जैसे ही क्लाउड किचन ओपन किया हमारे पास दो एक साथ चिकन पिज़्ज़ा के ऑर्डर आए, पर दिक्कत ये थी कि दोनों ही ऑर्डर जो है 25 से 30 किलोमीटर दूर के थे। और वैसे में एट द टाइम ज़्यादातर हम जो है चिकन पिज़्ज़ा को ऑफ रखते हैं, क्योंकि दिक्कत ये है कि हमारे पास ज़्यादातर ऑर्डर दूर के आते हैं। लोगों को लग रहा होगा जब आपको दूर का ऑर्डर आता है तो अच्छी बात है, अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इतनी दूर होने की वजह से डिलीवरी बॉय जो है इस ऑर्डर को डिलीवर करने में 1 घंटे या 40 मिनट लगाता है, और इतने डिस्टेंस होने की वजह से पिज़्ज़ा डैमेज भी हो जाता है, जिसकी वजह से हमें 2 रेटिंग्स मिलते हैं। यही वजह है कि मुझे एट द टाइम जो है चिकन पिज़्ज़ा को जो है ऑफ रखना पड़ता है, और ज़्यादातर ऑर्डर दूर के चिकन पिज़्ज़ा के ही आते हैं। खैर आज ओवरऑल हमने जोमेटो स्विगी मिलाकर और ऑफलाइन ऑर्डर मिलाकर हमने 1500 रुपये का ऑर्डर डिलीवर किया है।